अस्सलाम वालेकुम जी आया सब बिस्मिल्लाह। क्या हाल है आप सब लोगों का? उम्मीद करता हूँ कि सब मजे से होंगे। अल्लाह ताला की जो ईमान है। सबसे पहले वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज जैसा कि हम लोग देखा है तो आज हमारी हिंदू और जानवरों से मुताबिक वीडियो होगी। तो आज हम आपको रावलपिंडी के सबसे बड़ी मंदिर के बाद से घुमाएंगे जो कि हिंदू और जानवरों की है, कॉलेज रोड पे है। तो मच्छी चौक के पास तो उसका भी आते हैं। चलेंगे शुरू होते हैं। तो चैनल सब्सक्राइब नहीं करें, चैनल को चलिए सब्सक्राइब कीजिए। देख सकते हैं किस किस्म के पिजन वगैरह कबूतर वगैरह लगे हैं। कॉलेज रोड रावलपिंडी पे है, मच्छी चौक के पास, सदर बाजार के पास। सारे कबूतर लगे हुए, काले कलर के कबूतर हैं, ये ब्राउन कलर के केसी बने हुए हैं। जैसे बातें करते हैं यहाँ पे आपको प्रोडक्ट्स वगैरह मिल जाएगी, शॉप्स वगैरह केजीज वगैरह की यहाँ से आपको मिल जाएंगे वीडियो में। देख सकते हैं आप सारे केजीज वगैरह ही तरफ हैं। तो देख सकते हैं आप सारे, तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे ये भी वगैरह काफ़ी खूबसूरत है। एकड़ के पैसे नॉर्मल होते हैं, लेकिन ये डिस्क्रिप्शन ये फिश वगैरह के केजेस वगैरह भी आपको काफ़ी सारे बने हुए केजेस वगैरह देख सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत है फिश वगैरह भी। आई गेस ये रावलपिंडी की सबसे बड़ी मछली है। छोटी छोटी चलती हैं आगे। ये देखिए माशाल्लाह ये हेल्थ वगैरह मिल जाएंगे आपको। ये देखिए देखिए आप सैड है। ये हेल्थ वगैरह भी आपको वगैरह भी है trabajo por la quieren la mujer que no se le duele ya papá देखना
वगैरह मिल जाएंगे यहाँ से। मोस्टली आपको कबूतर वगैरह बर्ड्स वगैरह की कक्षा माशाल्लाह से कितने खूबसूरत है। देख सकते छोटे बिल्ली के बच्चे सारे इस में देख सकते हैं। आगे चलते हैं, आगे चल के वगैरह बाकी देख सकते हैं आप। सारी मार्केट पूरी गली में जो नहीं है सुन जाएगी। ये बाकी आपको एक और फिशेज वगैरह आई हैं यहाँ पे, फिशेज बताते हैं। कलरफुल आप देखें क्या लगा है। ये फिर देखिए तो देखिए आप।
इवन कि आपको यहाँ पे हर किस्म के या मुर्गे वगैरह यहाँ पर साथ ही चलिए आप आपको थोड़ा सा ये झलक दिखाते हैं लास्ट को, इसके बाद आप लोग लास्ट को पेश करते हैं। ये सारी मार्केट में आपको काफ़ी सारे बस वगैरह खाई देखना मिलेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया तो मेरे का चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं, करते हैं।